हेलो फ्रेंड्स। क्या आपको बार बार ज़ुकाम हो जाता है या ज़ुकाम जैसे सिम्टम्स आपको लंबे समय से बने हुए हैं? आँख या नाक में पानी आना, गले में खराश रहना या बार बार छींके आना, आँख या नाक में खुजली होना, अगर ये सिम्टम्स आपको है या आप इनसे परेशान हैं तो आपको एलर्जिक राइनाइटिस हो सकता है। आज मैं आपको कुछ कॉमन होम्योपैथिक मेडिसिन बता रही हूँ इस प्रॉब्लम के लिए। अगर हम एक्यूट कंडीशन में देखें तो आप एलियम सेपा, नेट्रम्यूर, सेबेडिला या आर्सेनिक एल्बम यूज़ कर सकते हैं। और अगर हम क्रॉनिक कंडीशन में देखें, डीप एक्टिंग मेडिसिन के बारे में बात करें तो आप सोराइनम 1 mg, ट्यूबरकुलिनम 1 mg, सल्फर 200, कैलकेरिया कार्ब 200 यूज़ कर सकते हैं। कुछ मदर टिंचर्स जैसे पोथोस या लेमिना माइनर यूज़ कर सकते हैं। पर ये सारी मेडिसिन आप किसी होम्योपैथिक डॉक्टर की एडवाइस से ही लें। और ज़्यादा डिटेल में जानने के लिए आप मेरा वीडियो यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने नीचे शेयर